हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग आए हैं गाज़ेबो रेस्टोरेंट में। हम लोग गाज़ेबो की कुछ डिशेस ट्राई करेंगे, देन आपको रिव्यू भी देंगे। इफ़ यू आर नॉट येट सब्सक्राइब माई चैनल, प्लीज़ सब्सक्राइब फॉर मोर अपडेट्स। आज हम लोग ट्राई किए हैं कलमी टेंगरी कबाब, मुर्ग हैदराबादी बिरयानी, तावा मुर्ग मसाला एंड अंगूरी राबड़ी। आप लोग गज़ेबो में आए, ट्राई करके देखिए खाना, शायद आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। मुझे भी बहुत अच्छा लगा खा के। गाज़ेबो रेस्टोरेंट की स्टाफ बिहेवियर अच्छे है, बहुत क्लीन भी है एंड एटमॉस्फेयर भी बहुत अच्छे हैं। Thank you for watching Ron Borna. Please do subscribe my channel to get more updates. Take care. Bye.